नमस्कार मित्रों, आज हम करने जा रहे हैं सिंहासन। एक ऐसा आसन जो बोलने की झिझक, हकलाना, तुतलाना और गले की हर समस्या को दूर करता है, साथ ही थायराइड को भी ठीक करता है। सिंहासन का अर्थ शेर की मुद्रा। जब हम इस आसन को करते हैं तो हमारा चेहरा, हमारी आवाज़, हमारी ऊर्जा तीनों में शेर जैसी जागृति उत्पन्न होती है। आपने देखा होगा कभी कभी हमारी ज़बान पर शब्द होते हैं पर वह झिझक के कारण बाहर नहीं निकल पाते हैं। यह आसन उसको पूरी तरह ठीक करता है। जो व्यक्ति मंच, सभा या इंटरव्यू में बोलने से डरता है, यह आसन उसके लिए वरदान है। रोज़ सुबह 5 से 7 बार करें। चलिए अब करते हैं सिंहासन। वज्र आसन में बैठ जाएं। देखिए इस तरह अपने पैरों को यथासंभव जितना हो सके फैला लें। अपने हाथों की उंगलियों को खोल लें और कंधे की सीध में पीछे की ओर हाथ की उंगलियां रहेगी। देखिए इस तरह हमारी रीढ़ एकदम सीधी, गर्दन तनी हुई, चेहरा तना हुआ, आंखें खुली हुई, आसमान की तरफ देखना है और हमें गहरी लंबी सांस लेना है। अब इस सांस को जिसे शेर दहाड़ता है उस समय हमें छोड़ना है। हमारी जीभ को बाहर निकालें। अब दहाड़ें। एक बार और करते हैं। गहरी लंबी सांस लें, आसमान की तरफ देखें। अब सांस को जिसे शेर दहाड़ता है उस समय में छोड़ना है। अब दोनों हाथों को आपस में रगड़ लें और गले की सिकाई कर लें। अब जान लेते हैं हम इसके लाभ के बारे में। जिन लोगों को रात में सोते हुए सांस लेने में आवाज़ या खर्राटे की समस्या रहती है, उनके लिए सिंहासन एक प्राकृतिक उपाय है। हकलाना, तुतलाना या बोलने की झिझक को यह पूरी तरह ठीक करता है। हमारे गले के टॉन्सिल, कफ, खांसी को यह कम करता है। यह चेहरे की झुर्रियों को कम करता है। हमारी आवाज़ को मधुर और प्रभावशाली बनाता है। यह थायराइड ग्रंथि को सक्रिय करता है और हार्मोन को संतुलन में लाता है। इससे यह थायराइड रोगियों के लिए अत्यंत लाभकारी है। यह हमारे मानसिक तनाव, गुस्सा और भय को खत्म करता है और आत्मविश्वास को बढ़ाता है। अब जान लेते हैं इसकी सावधानी। हाई बीपी वाले लोग ज़्यादा जोर से ना करें। जिसको गले में इन्फेक्शन या सूजन हो वो बहुत धीरे धीरे आराम से करें। इसे खाली पेट या खाना खाने से 2-3 घंटे बाद ही करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको सिंहासन से क्या लाभ हुए कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।